फ्रेंड्स, आप अपने घर के लिए स्पेशली एक स्मॉल साइज़ का फ्रिज लेना चाह रहे हैं जो कि कम से कम 250 लीटर का हो। तो अगर आप फ्रिज लेने की सोच रहे हैं डबल डोर और जो मिनिमम 250 लीटर में हो और जिसकी रेंज कम से कम 30,000 से 30,000 के नीचे की हो, तो स्पेशली आप सही वीडियो पे आया है। स्पेशली जो मैं आज आपको डेमो दे रहा हूँ वो वर्लपूल के 259 लीटर का दे रहा हूँ जो कि 2 स्टार का है और 10 साल की इसकी कंप्रेसिव वारंटी है। तो फ्रेंड्स, इसका रिव्यू देने से मैं पहले स्टार्ट करूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और वीडियो पे पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि काफ़ी यूज़फुल वीडियो मैं लाता हूँ और रिव्यू भी देता हूँ उनको। तो स्टार्ट करते हैं रिव्यू। तो फ्रेंड देखिए, आपके सामने एक छोटा सा रिव्यू है। ये वर्लपूल का 259 लीटर का फ्रिज है और ये 2023 का लेटेस्ट मॉडल है। अगर हम बात करते हैं इसके स्टार रेटिंग की तो ये 2 स्टार रेटिंग में आता है। और अगर हम बात करेंगे फैमिली मेंबर की तो करीब फैमिली मेंबर आपके नॉर्मली 3 से 4 मेंबर इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं। तो अगर बात करते हैं कलर की तो सिल्वर कलर में आता है। तो हम स्टार्ट करेंगे इसके फीचर्स को लेके। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा इसकी स्टार रेटिंग लेवल को लेके कि स्टार रेटिंग में क्या क्या है। इसमें स्टार रेटिंग में आप देख ही होंगे 269 यूनिट पर ईयर ले रहा है। अगर मॉडल की बात करेंगे तो NDT 25923 IAQ GNCPE इसका मॉडल कोड है। 259 लीटर का है और नेट कैपेसिटी के साथ आ रहा है। इन्वर्टर कंप्रेसर है और 10 साल की इसके इन्वर्टर कंप्रेसर की वारंटी है। आपको इसमें स्टेपलर लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको स्पेशली। तो अगर बात करेंगे फीचर्स की तो इसमें इन्होंने लिखा रखा है अप टू 15 डेज ऑफ एक्सटेंड फ्रेशनेस विद 6 सेंस टेक्नोलॉजी। तो इसके अंदर ऐसी एक टेक्नोलॉजी है, 6 सेंस टेक्नोलॉजी है, जो कि ऑटोमेटिकली सेंस करता है इंटरनल टेम्परेचर को, आउटर टेम्परेचर सेंसर को, और जो भी आपने फ्रूट्स वगैरह रखेंगे उसको भी ये सेंस करता है। उसी के हिसाब से ये ऑप्टिमल कूलिंग देता है और बिजली की सेविंग करता है। बात करते हैं इसके फीचरों की, जैसे इंटेलीफ्रेश एडवांटेज। इसके कुछ फीचर्स है जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं हाईलाइटेड। तो इसमें एक्चुअली है क्या, इसमें दे रखा है सबसे पहले आपको अप टू 7 डेज ऑफ डेयरी फ्रेशनेस। यानी अप टू 7 डेज डेयरी फ्रेशनेस में क्या है कि इसमें जो भी आप जैसे दूध वगैरह रखते हो, एग वगैरह रखते हो, या भी कोई भी ऐसी चीज़ रखते हो जो ख़राब होने वाली होती है डेयरी प्रोडक्ट, तो ये 7 डेज तक फ्रेश रह जाता है, अप टू 7 डेज तक। बात करेंगे इसके नेक्स्ट की तो अप टू 17 आवर्स ऑफ कूलिंग रिटेंशन विद कूल पैड के साथ ये दे रखा है। अब इसमें एक्चुअली है क्या कि इसमें स्पेशली एक कूल पैड दिया हुआ है अंदर ही फ्रीजर में, कि अगर मान लो लाइट चली आती है तो अप टू 17 आवर्स तक भी कूलिंग रिटेंस रहेगी। यानी कूल पैड के द्वारा इसमें कोई भी सामान अगर ख़राब होने वाला हो तो वो ख़राब नहीं होगा। तो अगर हम बात करते हैं स्पेशली इसके नेक्स्ट फीचर की तो मेक्स आइस इन अप टू 85 मिनट्स, यानी 85 मिनट के अंदर। तो अब आता है इसका ऑप्टिमल मॉइस्चर रिटेंशन विद हनी कॉम क्रिस्पर कवर। यानी इसमें एक कवर लगा रखा है वेजिटेबल के ऊपर जिसमें आपका क्या है, मॉइस्चर नहीं बनेगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्रिवेंस ऑफ द अप टू 99.9% बैक्टीरिया ग्रोथ विद द माइक्रोबायल ब्लॉक टेक्नोलॉजी। तो इसमें इन्होंने अच्छा एक्चुअली एक ऐसा फिल्टर लगा रखा है जिसकी वजह से क्या होगा, 99% तक बैक्टीरिया फ्री होंगे, यानी जर्म्स वगैरह नहीं पकड़ेंगे आपके फ्रूट्स वगैरह में और वो फ्रेश रहेंगे। अब इन्होंने दे रखा है नो आउटडोर मिक्सिंग विद एक्टिव ड्यू। एक्टिव ड्यू एक अलग से फीचर्स है इन्हीं के फ्रिज के अंदर ही, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो स्पेशली ये करता क्या है, जो भी आपने सामान रखा होता है मिक्स में, तो उसमें क्या होगा, उसमें ये आपस में स्मेल को मिक्स होने नहीं देगा। चाहे आपने एक जगह चिकन रखा हो, एक जगह फ्रूट्स रखा है, एक जगह वेजिटेबल रखो, तो वहाँ पे भी ये स्मेल को मिक्स होने नहीं देगा। तो ये इसका 3-4 ऐसे फीचर जो यूनिक बनाते हैं। अगर हम फ्रीजर की बात करेंगे तो अंदर से अगर देख रहे हैं आप तो फ्रीजर एंड फ्रिज का पूरा स्टोरेज आपको बेस्ट मिल रहा है। अगर मैं बात करूं इसके फ्रीजर जोन की तो फ्रीजर जोन में है स्पेशली आपको सामने ही थर्मोस्टेट दे रखा है जिसमें कि आप टेम्परेचर को अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं। यानी मिनी फ्रिज, नॉर्मल, डीप फ्रिज एंड समर चिल के हिसाब से भी आप इसको मैनुअली सेट कर सकते हैं। डीप फ्रिज होता है और टफ बॉडी होती है। टफ बॉडी का ये फ़ायदा है कि ये डीप फ्रीजर की तरह काम करेगा। कूल पैड की जिसकी मैं बात कर रहा था, कूल पैड भी आपने देख ही लिया है, आइस ट्विस्टर बॉक्स होता है। अगर मैं इसके फ्रिज भाग की बात करूं तो स्पेशली इसमें ये वाला जो ट्रे होता है ये स्लाइडर ट्रे होता है आपका, ठीक है। अगर हम बात करेंगे तो इसमें एवरी डे फ्रेश ऐसी डेयरी मिल्क प्रोडक्ट्स वगैरह इसमें आप रख सकते हैं।
अगर हम बात करें अंदर की, तो इसमें स्पेशली क्या दे रखा है इन्होंने, टेम्परेचर कंट्रोल का ऑप्शन दे रखा है। आप यहीं से इसका टेम्परेचर अप डाउन कर सकते हैं। ऑटो, लो, मीडियम और हाई दे रखा है। और डीप फ्रीजर का भी ऑप्शन दे रखा है। आपको डीप फ्रीजर जब यूज़ करना है तो डीप फ्रीजर की तरह भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ऑलमोस्ट वर्लपूल बताती है कि -23 डिग्री के करीब करीब आप इस फ्रीजर को यूज़ कर सकते हैं। तो ये इसके बेनिफिट हैं। तो इसमें स्पेशली डक्ट भी दे रखे हैं, हर शेल्फ में हर डक्ट है, यानी कूलिंग आपको मल्टी एयर फ्लो की तरह मिलेगी, यानी कूलिंग आपको स्पेशल हर शेल्फ में मिलती रहेगी। और आप स्पेशली देख ही रहे हैं, जो इसका ग्लास है वो टफेंड ग्लास है, जो कि करीब करीब 240 केजी वेट तक भी सहन कर सकता है, यानी टेस्टेड है कंपनी के द्वारा। वेजिटेबल की बात करेंगे तो वेजिटेबल बिग वेजिटेबल है। और स्पेशली जो है, आपको मैंने जो बताया था, स्पेशली इसमें फ़िल्टर दे रखा है फ्रेश आयोनाइज़र का, जो कि 99% तक मॉइस्चर वगैरह एंड बैक्टीरिया को डीएक्टिवेट करता है। ठीक है जी। तो अब बात करेंगे हम इसके डोर की। तो डोर में स्पेशली देखेंगे, डोर में भी काफ़ी स्पेस है। स्पेशली अगर देखते हैं तो इसके 2, 2, 4 टोटली 4 शेल्फ है इसके फ्रिज डोर में, जिसमें आप 2 लीटर की बोतलें और इस शेल्फ को एडजस्ट भी कर सकते हैं आप। स्पेशली ऊपर एग का दे रखा है, एग का भी इसमें स्पेशली है। तो अगर बात करूं मैं इसके बाहर की, तो पूरा का पूरा फ्रिज स्टील बॉडी में, पूरा का पूरा फ्रिज स्टील बॉडी लुक में है। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करते हैं इसमें जो इसकी गैस्केट होती है डोर की, उसको निकाल के भी आप क्लीन कर सकते हैं स्पेशली। क्योंकि कई बार क्या होता है ना, वहाँ पे जब जम्स लग जाता है, उसके बाद क्या होता है, वो लूज़ होने लग जाता है, कूलिंग लॉस होने लग जाती है और सफाई वगैरह नहीं हो पाती, जिसकी वजह से बैक्टीरिया वगैरह ज़्यादा हो जाते हैं। तो आप इसको निकाल के भी क्लीन कर सकते हो। तो अगर हम बात करेंगे स्पेशली इसकी वारंटी रिलेटेड लेंगे, तो कंपनी इसमें टोटली 1 ईयर की वारंटी देती है एंड 10 ईयर की कंप्रेसर की वारंटी देती है। और इसमें आपको स्टेबलाइजर लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी अब इसमें इन्वर्टर टेक्नोलॉजी आ गई है, जिसकी वजह से इसका क्या है, आपको स्टेबलाइजर। तो फ्रेंड्स, आज मैंने जो आपको डेमो दिया है वर्लपूल के 259 लीटर का दिया है। तो अगर इस फ्रिज के बारे में आपको कुछ भी कंफर्मेशन लेनी हो, कुछ भी पूछना हो, तो पूछ सकते हैं कि इस फ्रिज में क्या क्या फीचर्स आते हैं ऑलरेडी। और कुछ भी सवाल हो तो आप डायरेक्टली मेरे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। थैंक यू।